जिंदगी पर लगा है ताला, खुलता है तभी जब कभी फूटती है हंसी की किलकारी। हंसी क्या है? जिंदगी पर कुदरत का छिरका हुआ इत्र, हर होठ की परिचित बोली हंसी है। यह है बोली मधुर सार्वदेशिक सी, जो निकलती अधर अधर से। होठों के है प्रयोजन छह, हंसना, चूमना, खाना, चूसना, बोलना, गाना। स्मृति मैं हो अधर यदि, तो शेष प्रयोजन व्यर्थ सभी। दाता और गृहिता दोनों पाते जिससे लाभ, ऐसा अद्भुत दान है हंसी। हंसने के लिए खुलने वाले होठों से ही तो निकलते हैं दुखरे सारे। हर नारी की हंसी कर देती है स्वच्छ हृदय को, हंसते हुए छलकते अश्रु देते नहीं खारापन। हंसी कांटा है और गुलाब भी, किसी ने हंसी को बनाया तीक्ष्ण व्यंग तीर। पर हंसी हो असंगत यदि तो रचती है इतिहासों को। एक नारी की थी हंसी असंगत, रच डाला जिसने महाभारत। एक और नारी थी वह भी, जो हंसना भूल गई थी वहाँ जहाँ उसे हंसना था, परिणाम हुआ रामायण। हास को भी कोई होता नहीं बुरा, फन नाग का भी लगता सुंदर सर्वदा। जिस घर के चबूतरे पर खेलती है हंसी, वहाँ बैठने का दुस्साहस करती नहीं मृत्यु भी। जो दिन में हंसते नहीं, उनके लिए मृत्यु लगा देती है बिस्तर हर रात। चाहे किसी घाटी में फूल खिले रंग बिरंगे, किंतु क्या वे श्रेष्ठ होंगे शिशु की मुस्कान से? प्रेम की प्रस्तावना है मूलधन ऋषियों का, है अधरों का चंद्रोदय और पशुत्व रहित मनुष्यत्व। प्रशंसनीय है हंसी सदा, किंतु मनुष्य कुछ ऐसे भी हैं जो रहते जीवन भर बिना हंसे ही। जो पेड़ पौधे हंसते नहीं फूलों के जरिए, भौरे उनके ग्राहक बनते नहीं हैं। हंसना नहीं जानते जो मनुष्य, उनको देख हंसी आती है मुझे। सोचता हूँ जन्म उनका हुआ है अश्रु से, ना कि वीर्य से। जरा गौर करें, हंसी होती है कितनी ही तरह की, किस्म किस्म की। खरोंच लगे ग्रामोफोन रिकॉर्ड सी, एक ही जगह घूमती उमंग भरी हंसी। तालाब में फेंकी कंकड़ी जैसी, दौड़ती फुदक फुदक वैसे रुक रुक कर उठने वाली अजब अल्हड़ हंसी। जमीन पर लुढ़कते हुए तांबे के लोटे की जैसी, धीमी पर कर गुम होती हंसी। अदृश्य झिंगुर के कटु झनकार सा, बंद होठों से निकलने वाली हंसी। इस तरह हंसी की किस्में बनती हैं आवाज़ों के आधार पर। पर कुछ कुलीन नारियों की हंसी में आवाज़ बिल्कुल नहीं उठती। चांद की किरण जब गिरती है जमीन पर, तो कहाँ उठती है आवाज़। हर एक हंसी होती है स्वर्ग समान, है प्राणों की धड़कन की पहचान। हर हंसी के साथ बढ़ सकती है कुछ मिलीमीटर ही सही हमारी आयु। मरण को टालने का उपाय है हंसी। अच्छा, कहीं इकट्ठे हो दो जन तो हंस लीजिए खूब, और दीजिए टाल मृत्यु को, और दीजिए टाल मृत्यु को।